मेरी चकली महाराष्ट्र की इज द बेस्ट चकली. हाँ मेरी चटोरी लग रही है. This smells like oh my god. चाशनी निकल रही. I love this mystery box with everything. Hi, what's up, you guys? Welcome back to my channel. Welcome back to another video. For today's video, we've got Shalini Mandal in the house. मेरे घर में बहुत बार वो in the house होती है. तो ऐसा कुछ भी special तो है नहीं. But what she's brought with her is special today because she's got a mystery box for us, and that too all the way from Orissa. You're not from Orissa, right? You can say like my parents are from Orissa, so roots are from Orissa. But you're not born there. No, I was not born in Orissa. I was born in Chhattisgarh. I've done Assamese mystery box, which I did not know anything about. So that was so cool. I saw that. It was very cute. It was so beautiful. It's one of my favorites. But also my Rajasthan mystery box was great. My Kashmir mystery box was so good. Dubai wala is also my favorite. So I have done mystery boxes from quite a lot of places. But hamari idhar ghar ki murgi Orissa se leke aayi hamare liye mystery box. And this is a joke. Okay, I call her ghar ki murgi because she's my ghar ki. Yes, guys. So. और मेरे चुन चुन के सामान उड़ीसा से अपने हाथों से बना के नहीं मेरे हाथों से बना के लाई चुन चुन के लाई. सो हैप्पी एक्साइटेड नर्वस ओवरवेल्म्ड विद एवरीथिंग. आई वांटेड इट टू बी लाइक परफेक्ट बट या लिटिल बिट अबाउट उड़ीसा गाइस लाइक इट्स pretty much rich in art, tradition, culture. और इस mystery box में मैंने वो सब कुछ दिखाने की और डालने की कोशिश की है. So I hope ये पसंद आए सारा को और आप सबको भी. I am excited. मैं actually ओडिशा गई नहीं हूँ. So आज I don't even have knowledge of the place. हाँ. Like I have no knowledge of the culture of anything. So I am excited to learn. Like even the Assamese mystery box मुझे कितनी सारी चीजें सीखने मिली है. I don't know. And mainly I don't know the accent. So I don't know the pronunciation. It's okay. I'm there. Even my pronunciation is not that great, but it's okay as long as it's there. Okay. So let's begin. Let's see. I am excited. Also, on Shalini's channel, I am making her a Maharashtra mystery box, which is Mumbai ka edition because I am also not from Maharashtra, not born. No, actually, I am from Maharashtra. I am born and brought up. Khana khai na tu acche se. Everything is sara. I am born and brought up in Maharashtra, but not in the core Maharashtra. I am born and brought up in Bombay, so I am making her a Bombay. मिस्ट्री बॉक्स तो वो आप उसके चैनल पे देख सकते हो. उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी. सो डोंट फॉरगेट टू चेक दैट आउट एज़ वेल. लेट्स सी. आई वांट टू सजेस्ट. ओके ओके नाउ ओपन. हियर इट इज. इट्स अ ह्यूज एंड हेवी बॉक्स गाइस. बहुत कुछ है इसमें. बहुत कुछ है. ओके देयर इज नो नंबरिंग ऑन दिस. शी इज पैक्ड इन ब्यूटीफुली एंड व्हाट इज द फर्स्ट थिंग. चॉकलेट. ये मैं डाल रही हूँ. लाल क्यों है चकली हमारी. थोड़ा फ्लेवरफुल. आई कैन माई बॉक्स विद चॉकली इज डेफिनेटली महाराष्ट्र. वी हैव भाजनी चॉकली. लाइक हर स्टेट में कुछ ना कुछ फ्लेवर उनका एड कर देते हैं ना उन लोग. सो आई जस्ट वॉन्टेड टू एड समथिंग. नॉट दैट नमकीन. बचपन की याद आ गई. मैंने तो बहुत खाया. तेरी अच्छी खासी ताकत. वाओ व्हाट इज दिस. दिस इज सो दिस इज कॉल्ड पिपली वर्क और इसको हम लोग एप्लिक भी कहते हैं. एप्लिक आर्ट. I love colorful stuff. I love colorful stuff. Thank God. So nice. Like दूर से ही देख कितना अच्छा लग रहा है. Vibrant एकदम. This is jewelry. I think this is jewelry because it's a chanchni tawadari. Are you? Chan. Hair jewelry. Okay, 2 instructions. I was like, make it food heavy and jewelry heavy. She was like, देखो क्या चाहिए. And then I want jewelry. I want. This I'm very very excited about. Oh my God, उसने. I was like, ये बाद में आएगा. शायद वही अभी आ गया. Open. I need some endorphins, good hormones. It's a pouch के अंदर. अच्छा पाउच वेलवेट ऐसा वो जो ज्वेलरी की दुकान है ऐसा
sponsor. Because it's something like that only. Dude. Oh my god, why? Why, Matlab? It's a famous art form in Orissa, handicraft art form. But it's pure silver. It is. What are you saying? This is my first silver jewelry. And it's going to be an evergreen piece. Oh also. My god, mujhe aaj tak kisi ne pile bhi nahi diya silver. Kya kar rahe ho? I'm so happy. So guys, इसको ना फिलग्री आर्ट कहते हैं. आप लोग जो सर्कल सर्कल देख रहे हो ना, इट्स क्वाइट पॉपुलर इन उड़ीसा. अगर आप कभी भी उड़ीसा जाओगे ना, दिस इज समथिंग दैट आई वुड रिकमेंड यू टू परचेज. और बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट वेराइटीज मिल जाती है आपको. इयर रिंग्स मिलेगा, कान का मिलेगा. इट्स सो प्रिटी. कान का और इयर रिंग्स दोनों सेम होता है. इयर रिंग्स मिलेगा, नेकलेस मिलेगा, पायल मिल जाएगी आपको. आई डोंट नो इफ आई एम अ पायल गर्ल बिकॉज़ आई हैव नेवर वोर्न पायल. बट वाओ डूड, दिस इज प्योर सिल्वर. मेरे पास एक सिल्वर की रिंग हुआ करती थी मोती के साथ. वो जो बोलते हैं ना मोती. वाओ, सो प्रिटी. ऐसा लग रहा चांद पहनी हुई है. सो प्रिटी दिस इज. I think this is the best thing in the box. I already can say that. This is like quilling. Quilling. Oh. Wow, dude, this is so pretty. I can't stop looking at myself. But my parents have silver. हम लोगों ने घर लिए थे तभी people give ना. बर्तन silver के बर्तन. But I don't have jewelry. But I love. ये देख. You're welcome. Okay, moving on. Okay, I think ये एक और चीज खानी थी. What is this food item? You get this here. It's sweet, right? Yeah, it is. Yes. क्या बोलते हैं इसको? मावे की बर्फी? नहीं. खोजो. So basically. खोजो. खोजो. बोल खोजो. खोजो. So basically, जगन्नाथ भगवान को पुरी में as a प्रसाद इसको चढ़ाया जाता है. पुरी करके एक प्लेस है, वहाँ पे जगन्नाथ भगवान जी की मूर्ति है, उनको चढ़ाया जाता है प्रसाद के द्वारा. It's quite popular. लोग भर भर के लेके जाते हैं वहाँ से. It's sweet, but it's very nice. It's crunchy sweet. I like this. You like it? It's like having jalebi. It's a good one. I love crunchy sweet. Stop. This is more crunchy than the chakli. It is? वो चकली पे अटकी हुई है. मेरी चकली महाराष्ट्र की इज द बेस्ट चकली. टेस्ट भी नहीं कराया मैंने अभी तक. सो नो यू डोंट गेट दिस योर. ऐसा दिखता है. तू क्या बोलते हैं मावे का केक ऐसा कुछ तो बोलते हैं. पप्पा लेके आते हैं हमेशा. वो लेके आते हैं मे बी सिमिलर होगा. हाँ वो भी ऐसा फ्लेकी. दिस इज डेंस लाइक दिस इज नॉट इट्स फ्लेकी. एक्चुअली दिस इज ये बताए इट्स डिप्ड इन शुगर सिरप. चाशनी. चाशनी में डुबो के रख. हाँ दिस इज सुपर सुपर स्वीट बट इट्स ऑल्सो डेंस लाइक माई गिल्टी प्लेजर यू नो. एज अ फूड आइटम यू हैव टू ओके लेट्स लेट्स डिग अ लिटिल डीपर. वी डिग वेरी डीप एंड this is a big box. This is a clothing thing, for sure. Woo! This is giving Navratri vibes. Right, it is. Fully. Oh my god, is it a bag? Yeah, it is a bag. Oh my god. So basically, this art form is called Chandua. Okay. And Plik bhi kehte hai usko, ya Pipli kehte hai. Toh maine jo Pipli dikhaya tha na, that was modern Pipli. This is traditional Pipli. This is a turban! Yeah. I thought it, oh my god! I love it. Bro, so nice. कुर्तीस पे सोच ये पहने इयररिंग्स पहने ये मैंने कुर्ती पहने व्हाइट कुर्ती. बस लड़की हमारी लव इट. उड़िया जियो लगेगी. उड़िया जियो. तो चांदवा जो आर्ट है ना वो आपको डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में मिल जाएगा. जैसे बैग में हो गया, शो पीसेस में मिल जाता है, पर्दों में मिल जाता है, कुशन कवर में मिल जाता है. आई एम एक्साइटेड नाउ. अब तो मुझे भी नहीं पता किसमें क्या है. तो वो उठा के रैंडम में. चालू. This is not in your budget, what I have given you. मैं कपड़े टच करके बता सकती हूँ महंगा है. लाइक आई नो माई कपड़ा इन एंड आउट एंड चला. ये मैंने बहुत दिल से बनाया. मिशी बॉक्स का 20% तो इसमें ही डाल दिया. दिस इज सो प्रिटी शालू. एंड गेस व्हाट गाइस, मैंने भी सिमिलर दुपट्टा लिया है एकदम. अपने लिए भी ले लिया. We have so many twinning clothes, you know. I love the color. And अब तो imagine कर, वो तो चलो चांदवा तो इसके साथ नहीं जाएगा, but this earring is going so well with this. And you imagine with the white kurta. White is such a pure color, okay?
Love it, guys. It's this very, very pretty purple and pink ombre, and the silk, you can actually feel the fabric. Agar aap like touchy karoge, aap samajh jaoge ki luxurious fabric hai. Aur saath mein the tribal artwork ka print is there. Niche zyada heavy print hai aur upar ki aur thoda halka print hai. Tara is getting impressed. Ek ke khol ke. Kya matlab? You've got all out. Raja, she was so excited. Jo jab se bana ke lagi, she's been so excited. And I did not want to not do it justice. Papdi, chhodne nahi. Khola, khola, khola. ये क्यों पॉपुलर पता है? क्योंकि आप इसको कस्टमाइज बना सकते हो. वो डिफरेंट डिफरेंट चीजें जो आपके इसके अंदर दिख रही है ना, मुख्य रुचि, मुख्य रुचि नाम है उसको, उसको आप कस्टमाइज कर सकते हो. अगर आपको ज्यादा मीठा चाहिए, कस्टमाइज कर तीखा चाहिए, मैंने मीडियम रखा. एंड मेरे पापा जब भी जाते थे ना उड़ीसा, अभी तो उड़ीसा नहीं, मैं हमेशा बोलती पापा मुख्य रुचि का मिक्सर लेके आना. इट्स माय फेवरेट, मैं बचपन से खाती आ रही हूं इसको. इट्स क्वाइट फ्लेवरफुल आल्सो, इट्स वेरी डिफरेंट, यू वोंट फाइंड दिस anywhere. Correct. Like it is a chuda, but the taste is different because she said na custom mixture hai. Actually, different different flavors hai iske andar, kyunki because of isme tikki papdi hai, tikki dal hai, peanuts hai, roasted save hai, chana hai, sab kuch hai. You like it? आया मेरी चटोरी लगी. तो मैं खुद गई गणगन नो में अपने हिसाब से बनवाऊंगी, जैसा मुझे पसंद है ना वैसा बनवा के मैं लेके आई इसके लिए. Come on यार, why won't I? करूंगी मैं, very excited. ए चटोरी ए. Okay, this is a big thing. Okay, very huge. I think it's like a basket. अब जब मैं feel करी, पहले मुझे लगा कि घर से डब्बा लेके जब मैं उसको बाहर लाऊं. Oh, is it a bag? No. Oh no, it's a storage compartment. So ये इसको कहते हैं golden grass. This is also handmade, ना? Nice. I think ये बस्ता बालेश्वर जो जगह है, तो coasters also. Coasters also. So like you can add some fruits इसके अंदर रख सकती हो. Fruits खाए करो सारा आपसे, तुम्हारे पास golden grass. मैं fruits खाती हूँ, मेरी माँ काट के घर से भेजती. You know what I'm gonna keep in this? This small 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 napkins. हाँ. और west side में ऐसे मिलते हैं, but I'm sure बहुत महंगे बिकते हैं basket. तो मुझे ऐसा चाहिए था कि मैं छोटे वो white hand towels 5-star hotel में वैसा. हाँ. तो आप आएंगे. It's a good storage bag. I will use it for that. लोग पता है इसको as a decor piece भी यूज करते हैं. ये जो ये तुझे दिख रहा है इसका, ये उसका ढक्कन, ये यूजेस एज अ डेकोर पीस आल्सो फॉर द वॉल्स, फॉर द वॉल्स एंड एवरीथिंग. अनदर क्लोथिंग पीस. यू हैव समथिंग सिमिलर? नॉट रियली, बट यू ओके पूरा खोलो फिर मैं बताऊंगा क्या है. ओके, ये साड़ी है? नहीं, ये कपड़े का पीस है. इट्स अ संबलपुरी सूट सेट, कॉटन सूट सेट. सो इट्स अ संबलपुरी जो आर्ट है, बेसिकली हैंडमेड सूट सेट. और इसको कहते हैं बांधा प्रिंट. जो प्रिंट दिख रहा है ना इसके ऊपर, दिस इज बांधा प्रिंट. इट्स ऑल हैंडमेड और वीविंग से बनता है. तो एक सूट के ऊपर वीवर ने काम किया होगा कम से कम 15 दिन के अंदर, उसके बाद ये सूट तैयार हुआ है. It's a very high quality premium material suit set. That I can feel. So I wanted to gift because she really likes wearing Indian clothes. Yeah. I know that, and of course, मुझे size size का तो पता नहीं था. I was like, you know, I want to gift her Sambalpuri something, either sari or suit, something like that. So I got. So मैं इसको कैसे सिलाऊँ? So this is the dupatta. Then this is the churidar black. हाँ. Yes. Perfect. Black churidar. So is there a particular style like an anarkali के सलवार कुछ भी? आपको जैसा सिलवाना है अपने हिसाब से आप सिलवा. I like it. I love the color choices. Because she knows I like berry colors, wine, the deeper pinks and purples look so good on our skin tone. Yeah. Specifically, so I was very selective also, you know, कि मैं आपको बोली ना, I handpicked everything, so I went to like different sellers to pick the right thing that I wanted to put in the box. उसके बाद मैंने ये select किया, like no this. सारा के ऊपर पॉसिबल लगे. सो स्वीट यार शालू, सो स्वीट. व्हाई आर यू सो स्वीट? बस क्या करें, डोंट बी सो स्वीट. वी आर लेफ्ट विद फ्यू मोर थिंग्स. दिस थिंग आई रियली रियली वांट टू ट्राई. ओके, आई सॉ दिस व्हेन चार्ली वाज पैकिंग द डब्बा, एंड इट्स एन अचार की बर्नी. एंड मोर रिसेंटली, इज दिस योर ठाकुमा का अचार? हां. सो देयर आर टू अचार्स जो मैं बहुत पोस्ट करती हूं अपने स्टोरीज में. एक है बेर का, हां बेर का बोरोकुली कहते हैं उसको. okay. और एक है इमली का तेंतुड़ी कहते हैं. दिस इज तेंतुड़ी अचार. दिस स्मेल्स like oh my god, this is big what is thakuma? Thakuma is grandma. Okay. So I'm a big chatori because I love aisa. I'm not sharing this. I know you love tere liye pura dabba.
जितना नहीं खाना चाहिए उतना खा लेती हूँ मैं, इसलिए एक्ने फिर उतना हीट है बॉडी में. हाँ, but this is like, again, my guilty pleasure, this is. I won't have this with दाल. मेरी आम का अचार में दाल में दो चम्मच आम का अचार डालती हूँ और पीती हूँ दाल. ये मैं साइड में लूंगी और चाटूंगी. हाँ, वैसा ये वो वाला वाइब है. चटोरा टेस्ट. Yes, yes. तो दोनों फूड और नो. I think this is one more art piece. I can feel this is art piece. वो तो पैकेजिंग से समझ में आ रहा है. You know, Kannada is also like this transcript is like this. Round, round. This is called... So elegant. ये मैं मेरे नए घर में लगाऊंगी. Yes. ये मैं ये घर में नाई लगाऊंगी. Show them ना. I want you to... पहले मैं निखार लूँ, उसको निहार लूँ. So this is called पट्टचित्र painting. ठीक है? तो पट्टा means canvas और चित्र means painting, basically. अभी ताड़ो पत्र पे बना हुआ है, बेसिकली पाम लीव्स को ताड़ो पत्र कहते हैं. तो ये पूरा पाम लीव के ऊपर ये पेंट हुआ है एंड दीज आर नेचुरल कलर्स. और पटचित्र में क्या होता है, पांच कलर यूज होते हैं. ठीक है, नेचुरल कलर्स यूज होते हैं और ये हाथों से बना गया है. मुझे लगता है दिस आर्ट इज समथिंग नॉट मेनी पीपल नो अबाउट इट. सो आई होप की इस वीडियो को देखने के बाद पीपल गो टू फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड. पता है एक और चीज, जिस आर्टिस्ट ने ये बनाया मैंने उन्हीं से खरीदा. आई मेट द आर्टिस्ट एंड आई वॉज सो इम्प्रेस्ड बाय हिज आर्ट एंड देयर आर सो मेनी थिंग्स टू सिलेक्ट. आई वॉज लाइक मेरे को सब डालना है मिस्ट्री बॉक्स में. एवरीथिंग लुक्स सो ब्यूटिफुल. गुड़ खोई. गुड़ खोई. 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 खोई इज अ प्रसाद जो कि ना ये हमारे इधर भी मिलता है. मिलता है. ये मिलता है. ये किधर मैंने सबसे ज्यादा खाया मैंने में अजमेर की दरगाह में मिलता है. ये दरगाह में मिलता है. यहाँ वहाँ पे भी प्रसाद के तौर पे डाला जाता है. पर मैं और मेरे पापा इतने चटोरे ना, हम लोग इसको एज अ स्नैक की तरह खाते हैं. खोई. दिस आई डोंट नीड टू ओपन. आई हैव ईटन बट आई विल ओपन अ लिटिल बिट एंड जस्ट स्केयर एवरीथिंग विद सब में रबर बैंड और ये सब लगा देंगे हम. डोंट वरी गाइस. I've never had good wala. दुर्गा में मिलता है प्रसाद ना वैसे. एग्जैक्टली. अगर आपने कभी भी खाया है ये उससे बनता है ना, मरमरे से बनता है ना. राइस पफ्ड राइस और उसमें थोड़े बहुत ड्राई फ्रूट्स भी डाले हुए हैं. दिस इज आंबुलो. कटा हुआ है. हाँ, तो दो प्रकार के आंबुलो डाले हैं. तो आंबुलो इज लाइक इमोशन गाइस. ठीक है, ऑल ओडिया पीपल वॉचिंग दिस यू गाइस नो हाउ मच वी लव आवर आंबुलो. वी पुट दिस ऑन खाना जो बनता है ना सब्जी. ये खा नहीं सकते. खा नहीं सकते. ये आम की सीड है. नहीं, आम की सीड जो कच्चा आम होता है ना उसको काट के सुखा के नमक लगा के दे मेक आंबुलो एंड दे स्टोर इट. सो आप इसको सब्जी में डाल सकते हो. वेज नॉन वेज दोनों सब्जी में डाल के बनता है. यू कैन ईट दिस लाइक दिस आल्सो. वो दिख ही रहा है, छिलका है और इसको चाटो. हाँ, ऐसे भी खा सकते हो इसको. सो ना मेरे को ना माछा आंबुलो खाने का खाना बहुत पसंद है. व्हाट इज माछा? माछा इज मछली बेसिकली. तो वो जो खट्टी मछली बनती ना तरकारी सब्जी मुझे बहुत अच्छा लगता है वो. आई एम टेलिंग यू. तो मैंने दो वर्जन डाले इसमें. ये तो मेरे ठाकुर माँ ने बनाया जो मैंने डाला. दिस आई गॉट ऑनलाइन. आई वांटेड टू हैव अनदर वर्जन ऑफ आंबुलो. और चाहिए और सारी खट्टी चीजें मेरे इधर. ओके, फ्लैश बैक. सो दिस इज ऑथेंटिक ओडिया डिश. इट्स कॉल्ड छेना पोड़ो. यू नो व्हाट छेना मीन्स? मिल्क. छेना इज पनीर. Oh, okay. And podo means baked. So it is baked paneer. It's quite popular. You know, people go crazy. It's looking like mawa cake. Okay, just when I saw it, it's a caramelized mawa cake. Lag raha hai, ekdam fresh wala. It's super fresh. I'll have this. Okay, so let me tell you. So I have three versions. Okay. Oh. So ek gud se bana hai. एक प्रॉपर चीनी से बना है, चीनी शुगर, और एक शुगर फ्री वर्जन है. ठीक है, सो गुड़ वाला तो आई कैन टेल दिस इज गुड़ वाला. इन दोनों में से थोड़ा मैं भी कंफ्यूज हो रही हूँ अभी. सो ये गुड़ वाला है. इट्स मॉइस्ट. यस, इट्स सपोज्ड टू बी मॉइस्ट. कैन यू गेट दैट? बड़ा है. इट स्मेल्स रियली स्वीट. आई थिंक ये चीनी है. नो, इट इज गुड.
Sure? Yes, I'm sure. Honey, hai. It is supposed to be sweet. Say something. Do you like it? I love the texture. It literally tastes like paneer. And? It's got that stringiness of a paneer. Gur ka bhi taste aa raha hai. There's nuts in it. Some nuts in this. It's sweeter. It is sweet. It's sweet. It's very sweet. So do you like this or not? I like the texture. For me, I think I would like the sugar-free version. Sugar-free version bhi hai yahan pe. But wo zyada log khate nahi. But this is the version, sugar version, jo log zyada khate hai. Let me try sugar. Okay. I like this better. Yeah, 100%. I like this better. Yeah, it's and this is the sugar-free version. It's melting in my mouth a little more. Yes, it's supposed to. And it's very soft, ekdam spongy hota hai. And ek pahado karke there is this another version of this pahado chhena puro, jo ki sirf wahi pe milta hai. Pahado karke ek jagah hai, wahan pe milta hai. To ye usko jaise pahado mein milta hai. Nahi, pahado mein milta hai. It's like on the way, raste mein jaise milta hai, stalls banti hai aur sirf usi ke stalls rehte hai wahan pe. Oh, okay. Sirf chhena puro milta hai wahan pe. Log jaate hai particularly Bhubaneswar से बालेश्वर से वहाँ पे छेना पोड़ो खरीदने के लिए. It's quite this is really nice. The I love the sugar one. The good one was also tasty, no doubt. But मुझे इतना मतलब वो mouth melting नहीं लग रहा. I want to have this. I'll try sugar free also. Maybe that's. और गुड़ वाला कुछ ज़्यादा ही मीठा लग रहा था. You like this better? You like it in general? तो करती होगी. मेरी माँ बहुत अच्छा बनाती है छेना पोड़ो, guys. Trust me. Hey dude, this is even better. You like the sugar free version? It's not completely sugar free. कुछ तो है इसमें मीठा तो है. नहीं कम मीठा है. वैसे शुगर भी बोलो ना वहाँ पे तो कम मीठा. ये दिस इज माय स्टाइल ऑफ डिजर्ट. इट्स नॉट टू स्वीट. इट्स गॉट द राइट टेक्सचर. इट्स रियली टेस्टी. आई कैन सी माय सेल्फ ईटिंग दिस विद कॉफी चाय. हाँ एग्जैक्टली. बार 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 बार. जैसे अगर आप जाओगे उड़ीसा में तो आपको एक नाश्ते का प्लेट मिलता है साथ में स्वीट डिश में. यू गिव दे गिव यू दिस ऑप्शन छेना पोड़ो. सो पूरा नाश्ता बगल में छेना पोड़ो. This one, sugar free. You like this? I love it. Okay, moving on to next dish. So this is. I'm more excited. When I saw it, it's honestly the first look. Because then Q was a little upset. He said, chana podo. First I thought it's savory. Because I thought it's chana. Chana. Oh. I was hearing it in the form of chana. So I thought it's savory. So this is chana gajo. Huh? Chana gajo. Gajak? Gajo. Say gajo. Gajo. Go. Huh. Chalega. Why will I? What is the spelling? G-A-J-J-A. G-A. Achha, oh. So chena gajo. Gajo. It's just a variant of this, but this is baked. This is fried and dipped in sugar. Sugar. Is it like jalebi? It's very tasty. This is like tasty. This more than this? Yeah, somehow. Really? Yeah. I'm opposite of this. I like this more than this. See, I see myself eating the sugar-free one a lot more. If you tell me ये चाय के साथ यही मिलेगा, ये मैं खाऊंगी. But it's a मिठाई. I like the texture of this. This is also quite popular. This is like gulab jamun, jalebi. वैसा वाला एकदम जो I'm used to eating this kind of desserts. Yeah. It's giving me जो gulab jamun but thicker. छेना गोजो. Oh, कितना cute accent है इसका. End a flashback. Next. We are down to the fifth last thing in the box. In the very very fulfilling. Because of pata bhi nahi tha ye sab milta hai. I think the only knowledge I had was Kosa Silk. Oh. It's a tribal art bookmark. It's a Harry bookmark. Harry Potter girl is reading Harry Potter series. So I wanted to put a bookmark. So thoughtful. मेरे को पहले लगा keychain है. And then it was worth keychain. But so thoughtful and so intricate. See, it's like a like. What is this material? Is it? I think some sort of canvas. I don't know. I'm sorry. Tribal art or films. So every tribal art का you will see now. जो भी फॉर्म है वो कुछ ना कुछ स्टोरी बताते हैं. तो जैसे ये गांव की अभी स्टोरी उसमें बता रहे हैं कि ये सब्जी मार्केट लगा हुआ है. ऐसे ही विल फाइंड डिफरेंट डिफरेंट स्टोरी वाले कि शादी हो रही है गांव में वैसा. इसको क्या वारली पेंटिंग बोलते हैं ना जो दीवारों पे करते थे. हमको हमारी आर्ट टीचर ने बताया. मेमोरी तो शार्प हमारी बच्चे की. कुछ याद है उसको स्कूल से? सब याद है. ऐसी तो साइंस लिया था. मोर फूड आइटम. तूने ऐसा कुछ नहीं खाया? सूखे नाश्ते भी गीले लाए इसलिए तेरे खराब होने वाले थे. दिस ये जो है ना ये और खजो ये ज्यादा से ज्यादा 15-20 दिन रह सकता. हाँ क्योंकि ये बहुत ही चाशनी है. ये मीठा है. मीठा है बट इट्स नॉट व्हाट यू आर ईटिंग. Is it giving me chana podo? No, it's not chana podo. This is called arsa pitha.
arsa pitha. This is what it looks like. Like a fried donut. Haan. Dipped in sugar. So it's basically rice or gud se banta. But it's very similar, but more sweet. कोई भी हमारे घर में ऐसे फंक्शन होता है ना तो वी ऑलवेज गो फॉर ऐसी चीजें बनाते हैं हम लोग. यू लाइक इट और नॉट यू टेल मी दैट यू लाइक इट और लेट मी टेस्ट इट आल्सो ना. It's nice. I'm trying to understand the flavors. क्योंकि मेरे ज़बान पे भी खट्टा था. अब बहुत ज़्यादा मीठा है. तो basically rice आटा गुड़ को बना के उसको तला जाता है. खाना खाने के बाद इतना मीठा हो गया. तो गुलाब जामुन लाइए. काला जामुन लाइए. हमारे यहाँ गुलाब जामुन बहुत पॉपुलर है. फ्लेवरफुल गुलाब जामुन. इतने बड़े बड़े गुलाब जामुन भी मिलते हैं. उसके अंदर डिफरेंट फ्लेवर्स डाल देते हैं. बीच में तोड़ के खाओ बड़ा अच्छा लगता है. तो आई जस्ट वॉन्टेड टू एड गुलाब जामुन और मैं लेके आ नहीं सकती थी क्योंकि वो खराब हो जाता. तो मैंने ये मंगा लिया. ये कैसे पुल बैक नहीं हो रहा. सारा लगना नहीं चाहिए तुझे. चाशनी निकल रही. वाटी. कितना चाशनी डाली. कितना बड़ा वाटा लाइए. वाटा लाइए. वाटी नहीं वाटा लाइए. जो मुझे दिखा मैं बिठा रही. काला जामुन. आई डोंट नो मतलब यू हैव नॉट ईटन काला जामुन. मैं क्यों फूंक रही हूँ उसको. नॉट मेल्टिंग. Too good. This is nice, yeah. Too good. You've never eaten from this place? No. It's really good. कुछ नया भी पता चला आज हमको. Two things. First is a this bead that I think is a jewelry item. I don't know. There is. Because there was only one jewelry till now. I think there is a... There is a... More? Yes. I'm wearing my... खोलो बताते हैं आप. खोलो तो. दिस इज ट्राइबल आर्ट. सो दिस इज डोकरा ट्राइबल आर्ट ज्वेलरी. ये पीतल के ऊपर है. ये पीतल की ज्वेलरी है. तो सुंदर. हाँ तो इसकी ना काफी डोकरा इज अ आर्ट फॉर्म जिसमें ज्वेलरी भी बनते हैं. शो पीसेस भी बनते हैं. एंड मैंने सोचा कि मैं दिल्ली ज्वेलरी ले आती हूँ बिकॉज़ यू लव ज्वेलरी. ज्वेलरी बनता है और शो पीस. हाँ शो पीसेस भी वगैरह बनते हैं उसके ऊपर. लास्ट थिंग इज अ मिस्ट्री बॉक्स. इज अनदर अचार आई थिंक. एंड दिस इज मेड बाय यू. नो दिस इज एक्चुअली क्या ना बॉरकुली अचार खत्म हो गया था गाइस. तो मैंने ये मंगवाया है. ओके सो वन वाज ठाकुर बाल. दिस मैंने मंगाया है. वी आर अगेन आउट ऑफ चम्मच. आई विल. नो नो डोंट डू दैट. खराब हो जाएगा. आई लव दिस मिस्ट्री बॉक्स. वाज एवरीथिंग. इट वाज एवरीथिंग. सो एज आई वाज सेइंग दिस इज बॉरकुली अचार व्हिच इज बेर का अचार. बेर का फ्लेवर भी खट्टा मीठा एंड तीखा. पहले खट्टा मीठा वाज नॉट एज स्ट्रॉन्ग एज ठाकुर माँ के अचार का. था जैसे उक्के और वो तीखे का मिर्ची डाली. क्या बेर का अचार. क्या मैं नॉर्मल बेर भी ऐसी ना वक्त डाल के खाती हूँ. यम यम ना मेरे को भी डालना अचार. तू भी बहुत चटोरी. खट्टा मीठा इज द मेरा फेवरेट. सो गुड. मैं तो बोलूंगी मैं खुद इसको मार्क्स देती हूँ. ठाकुर माँ की बोरोकोली के अचार की कंपैरेटिवली दिस इज व्हाट 4. ठाकुर माँ का बोरोकोली अचार इज 100 आउट ऑफ 10. शालिनी यू व्हाट यू हैव आउटडन योरसेल्फ एंड हाउ. आई एम सो ग्रेटफुल. दिस इज लाइक एवरी मिस्ट्री बॉक्स लीव्स मी विद सो मच मेमोरी फ्रॉम दैट प्लेस इवन दो आई हैव नेवर बीन टू द प्लेस. एंड दिस इज एग्जैक्टली दैट बट आल्सो विद दीस पर्सनल टचेस जो तूने डाले हैं लाइक देयर आर सो मेनी थिंग्स दैट आई वांटेड टू एड टू इट. आई एम गोना बी वेरी वेरी ऑनेस्ट विद यू बट ये कि ना समय भी नहीं था एंड मुझे लगा कि अब तो दिस इज एक्सीडिंग आवर बजट अ लॉट व्हिच वी हैव ऑलरेडी एक्सीडेड बट इट्स फाइन. आई एम सो हैप्पी दैट यू लाइक थिंग्स. डू यू हैव एनी फेवरेट. I do. I am my earrings are my favorite. I love it. I love the Kosa silk shawl. Like I love this. So too pretty. मुझे दोनों ही फैब्रिक एक्चुअली बहुत अच्छी लगी. उसका नाम क्या संबलपुरी. ये भी खाने में आई लव द ठाकुमा का अचार इज अनमैच्ड. देन आई रियली लाइक द चूड़ा. ये मिक्स यस. And the kala jamun. Oh, yes. So many things are my favorite. Like this ambulo. Ambulo. वो तो अभी कुछ भी ना कि अभी खा सकते बाद में चलेगा. हमें खाऊंगे अभी बाद में. थैंक यू. चटोरी और आल्सो लाइक आप मुझे लगता है मैं कितनी चटोरी हूं. मैं इस चीजें खा देती हूं चटपटी. आई लव व्हेन माय टेस्ट बड्स आर लाइक सुपर एक्साइटेड फॉर मोर. दैट्स व्हाई आई लव इंडिया बिकॉज़ द फूड वी गेट हियर इज समहाउ आई कैन नॉट एक्सप्लेन फॉरेनर्स कि तुम क्या मिस कर रहे हो. लाइक आई एम लाइक नहीं भाई 7-8 दिन बाद आई एम लाइक मुझे मसाला दो और चटपटी का एक टेस्ट होता है. एग्जैक्टली. लाइक दिस बॉक्स वाज एन इमोशन गाइस. She liked it. Thank you. Oh my god. You're my Sarah's question. Oh.
In my Sara's called mystery box always. My mystery box makers, because this is just, I have no words. Matlab aap log khud hi dekh sakte ho, okay? It's out of what I ever thought was even possible in a mystery box. She's literally put her life story and her places story and her emotions. So you've outdone yourself, madam. You should bow. Thank you so much. Watching. I hope you all enjoyed. Please don't forget to hit subscribe on Shalini's channel and watch the video where I make her a mystery box. Or fir hum milte hain wo video. Bye!